कई बार खांसी इतनी भयानक हो जाती है कि वो ठीक होने का नाम नहीं लेती। छोटे छोटे बच्चों को देख लो या बड़ों को देख लो या बुजुर्गों को देख लो, खांसी जाने का नाम नहीं लेती। कई बार हम एंटीबायोटिक चेंज कर करके खिलाते रहते हैं उनको, तो ठीक नहीं हो पाती। ज़्यादा एंटीबायोटिक भी शरीर के अंदर नुकसानदायक होती है। अगर बच्चे को हम कई बार ज़्यादा खांसी हो जाती है तो नेबुलाइजिंग कर देते हैं, वो चीज़ गलत होती है। उसकी हैबिट हो जाती है बच्चे को, फिर आगे जाके कोई भी मेडिसिन उसको काम नहीं करती। एक मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ, घरेलू बहुत ही कारगर है। 2 चम्मच शहद ले लें, आप किसी बर्तन में ले लें। जितनी क्वांटिटी बता रहा हूँ पहले उतनी ही करके देख लेना, उसी में ही ऊपर वाले ने चाहिए तो आराम होता चला जाएगा। 2 चम्मच शहद ले लें, किसी बर्तन में कटोरी में गर्म कर लें उसको। जब हल्का सा गर्म हो जाए तो उसके अंदर एक चुटकी नमक डाल दें, सफ़ेद नमक, तो वो शहद तुरंत फट जाता है। उसके बाद आँच से उतार लें, इसके अंदर 3 चम्मच पानी मिला लें। ये सिरप आपका तैयार है। जो छोटे से छोटा बच्चा हो उसको आधी आधी या 1-1 चम्मच भी दे दें, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं करेगा इसको। और बड़ों को हो तो 2-2 चम्मच दिन में 3 बार इसी प्रकार से बनाकर दे दें, बस खांसी बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी।